हेलो बच्चों, देखो ये हमारे कितने सारे पालतू पशु हैं। देखो बेचारे भूखे हैं। चलो आज इनके लिए खाना लेकर आते, चलो चारा लेकर आते हैं। चलो चलो देखो कैमल के, देखो ये काऊ वाव घोड़ा, देखो ये जिराफ है। देखो चलो ये भूखे हैं बेचारे, इनके लिए आज हम चारा लेकर आते हैं। चलो चलो चारा लेकर आते हैं। देखो हम ट्रक में चारा लेकर आए हैं। देखो चलो ट्रक जल्दी से जाओ, हमारे सारे पशु भूखे हैं, सारे एनिमल्स भूखे हैं। चलो उनके लिए चारा लेकर आओ, जल्दी से जाओ। देखो ट्रक जा रहा है। देखो ये, अरे वाह, देखो ये क्या हरा हरा चारा है। देखो यहाँ पे। चलो चलो इसको सारे को, सभी को हम ट्रक को फुल कर लेते हैं। चलो ट्रक में भर लेते हैं, चलो ट्रक में लोड कर लेते हैं। चलो जल्दी से। चलो देखो ये रहा। चलो देखो, चलो ट्रक में जल्दी से भर लो। देखो वाह, देखो ट्रक में हमने चारा भर लिया है। चलो ट्रक को लेके चलते हैं और पशुओं को चलो चारा खिलाते हैं। देखो ट्रक जा रहा है। देखो वाह, देखो ट्रक में चारा भर के ले आए हैं। देखो चलो देखो पूरा ट्रक भरा हुआ है चारे से। चलो चलो एनिमल्स को चारा खिलाते हैं। चलो देखो आ गए हम यहाँ पे। चलो चलो देखो ये एनिमल्स के खाना खाने की जगह है। चलो इसमें हम खाना डालेंगे। देखो चलो देखो ट्रक में से निकालेंगे। देखो वाह, देखो देखो हमने इसके इनकी जगह को पूरा भर दिया है। देखो अब ये चारा खाएंगे। देखो देखो, अरे ये क्या एलिफेंट चलने लगा। देखो एलिफेंट अब चारा खा रहा है। देखो वाह, देखो ये खाना खा रहा है। देखो ये चारे को खा जाएगा। देखो देखो सारे सारे एनिमल्स भूखे हैं। देखो अरे देखो जिराफ भी, अरे वाह देखो, वाह देखो अब ये क्या है। अरे देखो कैमल भी चलने लगा। देखो अरे ये क्या, देखो कैमल भी, देखो कैमल भी भूखा है। कैमल भी खाना खाएगा। देखो अपना चारा खाएगा। देखो चलो देखो देखो कैसे खा रहा है। देखो वाह, चलो कैमल यहीं पे खड़े हो जाओ और खाते रहो। देखो चलो बारी बारी से सभी चारा खा लेना, ठीक है। पेट भर लो। ओके।